अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, स्किल बादशाह की नई व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। दोस्तों आज मैं जल्दी में ना बजरी पैरेट्स लेकर आया हूँ। ये देखें जी, ये ठीक है, इसके अंदर है, ये देखें, वो आपको नज़र आ रहे हैं। तो बच्चों की फरमाइश थी, तो मैं जल्दी गेहूँ भी लेकर आया हूँ। तो फैमिली वाले तो शादी भी गए हुए हैं, तो मैं लेकर आया हूँ, तो मैं वीडियो बनाने लगा हूँ, क्योंकि वहाँ पर मुझे याद ही नहीं रहा वीडियो बनाने का। तो अभी मैं आपको इनको निकाल के दिखाता हूँ कि इनको कैसे यहाँ से निकालना है। ठीक है जी, आपको दिखाता हूँ ज़रा कैसे इनको यहाँ से निकाल लेंगे। ठीक है जी व्यूअर्स, एक मिनट मुझे कुछ चीज़ मिल जाए ना कैमरा खड़ा करने के लिए, ठीक है ना। तो आपको बताता हूँ कैसे यहाँ पे कैमरा खड़ा करते हैं। ये देखें व्यूअर्स, नज़र आ रहा है आपको? इसके अंदर आपको नज़र नहीं आ रहा, इसको थोड़ा ऊंचा करना है। एक मिनट मैं ऊंचा करता हूँ इसको। इसको रखते हैं इसके ऊपर ऐसे। ये देखें जी आप, ये देखें, अभी आपको पिंजरा नज़र आ रहा है जी। ये देखें जी, इसके अंदर डाल, ये हैं जी पैरेट्स। ठीक है जी, इनको खोलते हैं ज़रा। देखें जी व्यूअर्स, कहीं उड़ ही ना जाए पैरेट्स। चलो भाई निकलो बाहर, निकलो बाहर, निकलो निकलो, त्याडी ऐसी थी तैसी। व्यूअर्स मुझे बड़ा शौक है जी पैरेट्स रखने का। अभी ये खुलने लगे हैं जी। ये देखें पटारी, ये सांप की पटारी होती है ना, ये उस तरह है। इसका मुंह अंदर करेंगे हम ताकि ये अंदर से निकल जाए। ये देखें जी, ये देखें व्यूअर, एक आ गया बाहर, ये दूसरा भी निकल जाएगा। ये देखें, चले, ये देखें, चलो भाई। ये देखें, देखें जी व्यूअर्स, प्यारे हैं मेरे पैरट। ये देखें, ये देखें ज़रा, ये सही खेल रहा है। ये वाइट वाली जो है ना फीमेल है, ये फीमेल है, ये वाली ये फीमेल है। ये देखें, और ये मेल है, ये वाला मेल है, और ये फीमेल है। ओए, ये तो मेरे हाथ में आ गई है। वाओ वाओ व्यूअर्स, देखें जी, वाह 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 जी वाह, ये तो बहुत अच्छा हो गया। हेलो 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 हेलो, सर्दी लग रही है आपको? तो मुझे छोटे लग रहे हैं, पट्टे लग रहे हैं, मेरा ख्याल है। चलें जी
व्यूअर्स, ये थे मेरे पैरट। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरे पैरट अच्छे लगे होंगे। ये जी दोस्तों मुझे पट्ठे लग रहे हैं।